अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू अ शॉर्ट व्लॉग जिसमें हम जाएंगे लाहौर से इस्लामाबाद और इस्लामाबाद से अम्ब्रेला वाटरफॉल। इस्लामाबाद दाखिल होते ही मुनाल को क्रॉस करते हुए इन बल खाती सड़कों और इन लश ग्रीन माउंटेन्स और हसीन तरीन वादियों से गुजरते हुए सजी कोट पहुँचे। सजी कोट जहाँ पर अम्ब्रेला वाटरफॉल वाक़या है। सजी कोट पहुँचते ही अम्ब्रेला वाटरफॉल के लिए डाउनवर्ड्स हाइक करनी पड़ती है जो कि है तकरीबन आधे घंटे की, और उसके बाद हम पहुँचते हैं अम्ब्रेला वाटरफॉल जो कि पहाड़ों की आगोश में वाक़ है।